Hi everybody. Today we have Dr. Darshan Jani from Rajkot, and he is a critical care expert, and he has just launched his own setup of critical care ICU hospital. And he joined our academy in around March, and in July he has launched. So we are so happy to see the success of Dr. Darshan and congratulate him for the awesome success. So thank you, Dr. Darshan. So great to see you, and big congratulations for your achievement. Thank you very much, sir. You had a big role to play in it. Thank you. What kept you motivated all the time? Difficult questions. There are so many things. The people around me, my family, always supported me. Jab bhi main down hota tha, because my dad is someone who I always look up to, because he can, you know, see things that I never can. So he always used to sense ki haan ab iska koi to phase aa raha hai, and he used to start motivating me. Pehle se hi batana shuru kar dete, are beta bahut acha chalega, ye wo. So kahin mujhe do din baad chalta tha ki dad mujhe do din se aisa kyu bol rahe, kyunki unko pata tha ki main aisa feel karne wala hu, ab mera wo phase aa raha hai. My wife ka support has been unwavering, always unwavering. Just to tell you, main abhi uski clinic mein baith ke interview kar raha hu. Acha. This is her clinic. Okay. ये मेरी daddy का office हुआ करता था. When okay. We used to actually practice architecture. ये मेरे घर के adjoining है. So initially what we were planning was कि मैं एक hospital ये चालू करूँगा, then we'll get a place for my wife's clinic. Hmm. But then she sacrificed her place just because I could have I could put some more money into my hospital. So उसने यहाँ पे शुरू किया. And again that was a big motivation कि यार ये लोग मेरे लिए इतना कर रहे हैं. Yeah. I should give it back. Correct. Second thing is कि जब मैं प्रैक्टिस करना शुरू किया है 2-2.5 साल, तो इतना पॉजिटिव रिस्पांस मुझे लोगों की तरफ से मिलता था, कि दैट वाज अगेन अ मोटिवेटिंग फैक्टर कि नहीं मैं कर सकता हूँ यार, तो इफ आई कैन देन आई शुड. अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं क्यों बाहर निकल के इससे ज्यादा बेटर ना करूं. आई हैव दैट थिंग इन मी, पोटेंशियल है तो करना है. थर्ड मोटिवेशन ऑफ कोर्स मेरे लिए ये था कि यार कुछ बड़ा करना है, बड़ा करना है, कुछ बड़ा करना है. यू हैव अ विजन ऑफ डूइंग समथिंग लार्ज. यस. एंड वो कैसा है ना सर, कि अगर आंख बंद करके सोचे कि क्या बड़ा कर सकते, तो बहुत कुछ ऐसी चीज है जो आप चेंज करना चाहेंगे अपने आजू बाजू की. कोई भी हॉस्पिटल में आप वर्क कर रहे हैं, doesn't matter, you might be working in Kokilabeni Ambani Hospital, but still, when you close your eyes, aapki practice ke bare mein sochte, there are so many things that you want to change. Correct. And that you are not able to change over there. So that was a motivation for me, ki nahin, mujhe, main chahe 10 patient treat karunga ek saath, 50 nahin karunga like in a corporate. But wo 10 ko main aisi tarah treat karunga na, ki yaar mujhe satisfaction mile. Yeah. Patient ko to milega, agar wo achha ho gaya, to usko to milega hi, par kahin baar, पेशेंट अच्छा होगा तो भी मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता था यार, मैं टेक्सटबुक वे में नहीं कर पाया इसको. तो दैट वाज अगेन अ मोटिवेशन. एंड अगेन द थिंग दैट आई टॉक टू यू अबाउट, कि जो रिस्पेक्ट जो मिलती है, यू माइट बी अ स्मॉल प्रैक्टिशनर, आप कोई इतने बड़े सक्सेसफुल प्रैक्टिशनर नहीं, बट स्टिल व्हेन यू आर हैविंग योर प्राइवेट प्रैक्टिस. मेरे हॉस्पिटल सर ऐसा होता था एक्चुअली, कि व्हेन आई वाज परस्यूइंग क्रिटिकल केयर, मेरे नीचे जो मेडिकल ऑफिसर्स होते थे, सम ऑफ देम वर डूइंग देयर प्राइवेट प्रैक्टिसेस, तो मेरे जो कंसल्टेंट होते थे, वो कई बार दे यूज्ड टू ट्रीट यू नो दोस पीपल विद मोर रिस्पेक्ट अदर देन मी, जस्ट बिकॉज़ देन आगे चल के रियलाइज हुआ, बिकॉज़ दे आर एक्चुअली एंटरप्रेन्योर्स, दे हैव एक्चुअली स्टार्टेड देयर ओन थिंग, दे आर मेंटेनिंग इट, तो वो रिस्पेक्ट जनरेट करता है. And respect was always a driving this thing force for me. Yeah. So that again was a motivation. And of course your motivation was also there, which was unexpected by the way, kyunki main sirf ek ad dekh raha tha Facebook pe, aur just I thought ki main karta hu. Main actually tell you, I was in Jamnagar Reliance at that time as a visiting doctor. और वहां पे मेरे पास 2 घंटे ही फ्री थे, मेरी ओपीडी शुरू होने वाली थी, और उसी 2 घंटे में आपका वेबिनार था, तो आई जस्ट अटेंडेड, कि यार क्या क्या ही हो जाएगा, फ्री वेबिनार अटेंड कर लेते हैं. तो उसमें इतना मोटिवेशन मिला, दैट वाज द रीजन कि आई जॉइंड, और दिस वाज सम अनएक्सपेक्टेड मोटिवेशन दैट केम. और इतना सारा वो नहीं था कि आई स्टिल हैवंट वॉच्ड ऑल ऑफ योर वीडियोस, आई स्टिल हैवंट गॉट द टाइम, बट आपके जो वो 2-3-4 पॉइंटर्स थे ना, जो वो दे वर
वेरी मच हेल्पफुल हेल्पफुल या हाँ कि मेन चीज ये थी कि जब माइंड वेवरिंग होता है ना यू नीड ओनली अ लिटिल बूस्ट या थोड़ा सा आपको बूस्ट मिल जाता है फ्रॉम द पीपल हु हैव अचीव समथिंग इन योर लाइफ यू नो सो इट्स इट बिकम्स अ वेरी बिग थिंग या या तो वो मुझे आप लोगों से मिला awesome awesome good good thank you so much इसी को जस्ट लास्ट क्वेश्चन में मैं पूछना चाहता हूँ कि इन टर्म्स ऑफ द कोर्स एंड द सेकंड इज द कम्युनिटी ओके द पीपल अराउंड यू एंड पीपल विच वी प्रोवाइडेड वी आल्सो लॉन्च अवर एंटरप्रेन्योर सोसाइटी द प्राइवेट नेटवर्क सो दैट कम्युनिटी एंड द कोर्स हाउ इट हेल्प यू बिकॉज यू ज्वाइंड इन मार्च आई गेस एंड वी आर एंड यू लॉन्च यूर हॉस्पिटल इन जून और जुलाई No, so I launched it last month, July. July, okay. So yes. you joined in March and you launched in July. It was like awesome result for us also, for you also. So how did it helped you the course as well the whole academy community at one environment? So the way you presented the things, I might not remember all the things which were there in it, but the clarity. With which you brought it, जो आपका जो pattern है, जो आप graphically explain करते हैं, yes, mind maps, yeah. So those mind maps, some of those points stuck to my mind, because कोई कोई चीज मेरे लिए real time में हो रही थी. At that time, जब मैं आपका lecture सुनता था, recorded वाले, और जब seminar मैंने webinar किया था, तो उस time पे मैं मतलब I was not इतना evolved नहीं था मेरी thinking में, क्योंकि मेरा hospital इतना आगे नहीं बढ़ा था. तो थोड़े बहुत जो पॉइंट्स थे उस टाइम पे वो सारे ऊपर से जा रहे थे. बट थोड़े बहुत पॉइंट्स ऐसे थे जिनके साथ मैं रिलेट कर सकता था, क्योंकि एग्जैक्टली वो मैं चीज कर रहा था उस टाइम. कर रहे हैं या या. तो वो जो क्लैरिटी मिली थी ना उस टाइम पे, और इनिशियल फेजेस में द क्लैरिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट. आपका जो मनी मैनेजमेंट का था जो टॉपिक था कि हाउ डू यू मैनेज योर फंड्स, कितना आपको कहाँ से मिल सकता है, रियली कितना डालना चाहिए आपको. आपके पास अगर फंड्स है इसका मतलब नहीं है कि आप डालते जाओ. और अगर आपके फंड्स नहीं है तो ऐसा भी नहीं है कि जितने में है उससे से चला लो. यू हैव टू बी रैशनल, यू हैव टू फाइंड दैट स्वीट स्पॉट, और उतने में आपको जाना है. तो ये सारी चीजें. और दूसरा वो था कि परमिशंस कौन कौन सी चाहिए. दैट वॉज ऑल्सो अ वेरी अनक्लियर पॉइंट फॉर मी कि आगे डॉक्यूमेंटेशन में कैसे बढ़ेंगे. तो वो आपका जो लिस्ट था उसी दिन मैंने वो हॉस्पिटल से चेकलिस्ट पूरा वो करवा लिया था. जो आपका विजन डॉक्यूमेंट था, विजन डॉक्यूमेंट है, विजन डॉक्यूमेंट सर वाज वेरी इंपॉर्टेंट एक्चुअली. बिकॉज इनिशियली सर मैं सही बताऊं ना, मैंने आप सोचा था यार ये विजन कर रहे हैं, वापस वही थियोरेटिकल बात पे ले आ रहे हैं सर. वो सब लोगों की तरह थियरी की बात कर रहे हैं. बट देन अगेन व्हेन आई स्टार्टेड पुटिंग थिंग्स ऑन पेपर, आई ऑल्सो स्टार्टेड रियलाइजिंग कि मेरी थॉट प्रोसेस क्या है. हमारे दिमाग में इतने सारे थॉट्स होते हैं, समटाइम्स यू आर नॉट एबल टू थिंक क्लियरली कि नहीं मुझे यही चाहिए. बट व्हेन यू स्टार्ट टू राइट इट, देन यू हैव टू बी ट्रू टू योरसेल्फ, यू हैव टू बी रैशनल. तो उस टाइम पे व्हाइल मेकिंग दैट विजन डॉक्यूमेंट, बहुत सारे थॉट्स क्लियर हुए. जो आपने कम्युनिटी अभी लॉन्च की है, दैट वॉज एक्चुअली द नीड ऑफ द आवर. एक्चुअली फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे इतना टाइम लोग वेस्ट करते हैं अभी. एंड मैं भी करता हूँ. प्रोकास्टिनेशन जो है वो बहुत ज्यादा लेवल पे हो जाता है, उससे कुछ मिलता नहीं एक्चुअली. करेक्ट. ये जो कम्युनिटी है, ये कम्युनिटी बहुत सर काम आएगी लोगों को. बिकॉज आई हैड वन सच कम्युनिटी कॉल्ड RXPG, विच सर मस्ट बी नोइंग. RXPG इज अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म फॉर पीपल हु आर स्टडिंग फॉर ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट एग्जाम्स. सो वहां पे लोग जो हैंग आउट करते हैं ना, वो सोशलाइज भी करते हैं इन अ वे, बट देन जो उनका पॉइंट ऑफ मोटिवेशन होता है, जो उनका उनको जो चाहिए होता है, वहां से दूसरे लोगों के साथ दे कैन डिस्कस, दे कैन गेट सपोर्ट. फोकस डिस्कशन हो सकता है. यस, फोकस डिस्कशन, एग्जैक्टली. तो अभी मुझे किसी चीज के बारे में, फॉर एग्जाम्पल मेरे को बात करनी है कि नाउ हाउ डू आई मूव अबाउट विथ मार्केटिंग, राइट. तो मैं वहां पे जाकर सीधा मार्केटिंग वाले सेक्शन में घुसा, मुझे 5 नए आइडियाज मिलेंगे वहां से. और मेरे पास अगर 2 आइडिया है तो मैं किसी और को दे पाऊंगा. करेक्ट. सो इट विल बी अ गिव एंड टेक. यूजुअली सर क्या होता है ना कि व्हेन यू आर एन एंटरप्रेन्योर इन वन फील्ड, आपके आजू बाजू के लोग भले आपसे अच्छे से मिलते हैं, बट देन इन अ वे दे आर योर कॉम्पिटिटर्स. कई बार ये बातें आमने सामने इतनी अच्छे से नहीं आ पाती. करेक्ट. देन इफ यू आर सिटिंग बिहाइंड अ कंप्यूटर और अ मोबाइल और ये सारे डिस्कशंस हो रहे हैं, देन वो एक फियर भी नहीं रहता कि यार मेरे सिटी में ये बाजू में प्रैक्टिस करता, अगर इसको मार्केटिंग स्ट्रेटजी बताई, ये आगे बढ़ जाएगा, ये वो. इट ऑलवेज इज अ गिव एंड टेक.
एवरीवन विल ग्रो टुगेदर एंड इट वोंट मैटर अगर मेरे सामने भी कोई मेरा कंपटीटर है ही इज ऑन दैट प्लेटफॉर्म तो मुझे वो वाली फीलिंग किसी को नहीं आएगी वहां पे करेक्ट करेक्ट और बहुत सारे आइडियाज वहां से इमर्ज हो सकते हैं सो आई थिंक इट्स अ वेरी गुड थिंग और बाकी सारी ये साइट्स छोड़कर इफ वी कैन एटलीस्ट यू नो गिव 30-40 मिनट्स पर डे दिस प्लेटफॉर्म आई थिंक इट विल हेल्प द यूजर्स इमेंसली और स्पेशली दोस पीपल हु यू नो अभी तो हमें स्टार्ट करना है ये अभी हम जैसे ही स्टार्ट करेंगे फिर 6 महीने 8 महीने 1 साल बाद जो लोग आएंगे उनको ऑलरेडी इतना सारा मटेरियल मिलेगा इतनी सारी वो चीजें डायरेक्टली मिलेगी कि रिसोर्स मटेरियल बहुत इजी हो जाएगा टेल अस अबाउट योर जर्नी सो सर माय जर्नी बिगन से आई पास्ड माय अंडर ग्रेजुएशन ग्रेजुएट इन 2011 देन माय अल्टीमेट एम वाज टू बिकम अ कार्डियोलॉजिस्ट आई लव कार्डियोलॉजी during my undergraduation and then so I started preparing for the PGs and all everything when I was doing plain posts in 2012 I got incidentally posted in ICU as a locum and that first day of ICU duty changed my life and changed my views towards medicine and on that day I knew that I wanted to you know work in the ICU forever तो इनिशियली मुझे ऐसा लगा कि मैं ऐसा यही करूंगा सो देन आई स्टार्टेड परस्यूइंग दैट फिर हुआ ये कि 6-8 महीने इन द आईसीयू इनटू द वर्क मेरे को कई लोगों ने ऐसा बोला कि लाइक आईसीयू लाइफ इज नॉट गोइंग टू बी इजी सो यस सो मेरे जो कंसल्टेंट्स थे एट दैट टाइम दे वर एट माय एज एंड दे वर ऑलरेडी प्रैक्टिसिंग फॉर से 5 to 6 years And they were saying ki hum log abhi burnout hona shuru ho gaye. Who knows within the next 10 years we're going to burn out and stop our practices or shift to OPD practice. So tu soch lo ek baar tumhare paas pura life hai to you shift to some easier branch. Aur isme returns bhi kam hai. There are going to be times when you are going to be physically challenged, mentally challenged, and it might not be as rewarding as it seems right now to you from the outside. So soch lo, but soch liya tha us time. थोड़े बीच में कई बार डाउट्स आए थे बट स्टिल आई केप्ट ऑन परस्यूइंग इट फाइनली इन 2018 आई पास्ड माय आईडीसीसीएम बिकेम एन इंटेंसिविस्ट और आई डिड इट फ्रॉम वोकार्ड हॉस्पिटल राजकोट देन आई डायरेक्टली जॉइंड वोकार्ड एज अ कंसल्टेंट विद इन अ कपल ऑफ मंथ्स सम थिंग्स हैपेंड सम चेंजेस इन द मैनेजमेंट हैपेंड व्हिच यू नो मेड मी रियलाइज दैट आई वाज नॉट लाइकिंग उसी प्लेस में मैं वर्क कर रहा था पिछले 6 साल से But then again, as a consultant, my whole view changed for the same place. So I decided to leave within, say, 2 months of joining as a consultant. And mere jo guides say during IDCCM, they had started their own venture, say a 120-bedded hospital in Rajkot itself. So I joined them and my teachers became my colleagues. And the journey began from there. Dheere dheere thoda ICU. प्रैक्टिस ऐसा इंडिपेंडेंट बिल्डअप किया फिर वन ऑफ देम वाज अ फिजिशियन बेसिकली वन ऑफ देम वाज अ चेस्ट फिजिशियन तो उनके साथ थोड़ा बहुत उन्होंने मेरा ओपीडी भी डेवलप करवाया यू स्टार्ट सीइंग ओपीडी क्योंकि एज अ क्रिटिकल केयर फिजिशियन आई वाज नॉट वेरी वेल वर्स्ड विद सीइंग ओपीडीज राइट बट उनकी जगह पे मैंने लोकम में ओपीडीज देखना चालू किया उनके पेशेंट्स की विद मेरा दे गिव मी अ वेरी गुड चांस टू डेवलप माय ओन ओपीडी बट देन क्रिटिकल केयर ऑलवेज रिमेन द कोर ऑफ माय प्रैक्टिस एंड उसके बाद I was never planning to start my own thing. Even when I was about to get married, and say a couple of years back, so I had told my fiancée, like now my wife, that I'm not going to start my private practice ever. I'm going to work for a corporate because ICU's practice is something in which you require a lot of infrastructure, require a lot of support. You require sometimes it's not enough to be a single person doing things single-handedly. Right. तो बहुत सारा सपोर्ट की जो जरूरत है वो शायद प्राइवेट प्रैक्टिस में ना मिल पाए एंड द इंफ्रास्ट्रक्चर एंड द इन्वेस्टमेंट दैट गोज इनटू इट एंड इट वुड बी अ रिस्क शी वाज ऑलवेज यू नो पर्सुएडिंग मी कि नहीं यू गो फॉर अ प्राइवेट प्रैक्टिस बट देन ऐसा हुआ कि वो भी मान गई कि चलो नहीं करेंगे 2.5 years इनटू माय प्रैक्टिस एज एन इंटेंसिविस्ट आई गॉट कोविड इन नवंबर लास्ट ईयर At that time, when I was in isolation, I had a time to reflect. You know, what am I doing with my life? Where is it going? And socha ki abhi I'm 34. So if at all I want to go into private practice, it is going to be now or never.
तो अगर इफ आई से पास दिस फेज ऑफ लाइफ दिस कपल ऑफ इयर्स 36-37 हो गया देन स्टार्टिंग योर ओन जर्नी इन क्रिटिकल केयर इज गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट कॉम्पिटिशन इज ग्रोइंग एंड देन यू सॉर्ट ऑफ एज यू एज यू गो अबव 40 इट बिकम्स डिफिकल्ट टू यू नो लीव योर कम्फर्ट जोन करेक्ट सो देन इट वॉज अ बिग डिसीजन दैट आई मेड इन दोज 14 डेज अलॉन्ग विथ माई कॉलीग एंड माई फ्रेंड who is with me since 2012. We both got COVID incidentally at the same time. And yes, so we were in neighboring rooms and we took this decision that we're going forwards with it. My dad was skeptical. My wife at that time was very supportive. Everyone around me was skeptical. Ki kaise ho paega? Like, how do you go on? Fir my dad is as an architect and he has been doing this private practice since years. So, unhone bola ki viability report banao apne iski. प्रोजेक्ट मतलब वो क्या होता है प्रैक्टिस करना है व्हाट इज द वायबिलिटी रिपोर्ट अगर प्रैक्टिस चालू करूंगा तो चलेगा तुम कितना अमाउंट यू हैव हाउ मच डू यू हैव हाउ मच आर यू विलिंग टू स्पेंड हाउ मच डू यू मतलब आप कितना देखते हो अपने आप को कहां पे देखते हो विद इन द नेक्स्ट 2 इयर्स 3 इयर्स एंड व्हेदर यू आर गोइंग टू गेट एनी रिटर्न्स आउट ऑफ इट इफ नॉट देन लीव इट ऑन पेपर और कंटिन्यू व्हाट यू आर डूइंग राइट नाउ तो मैं फिर सोचा करे नहीं करे क्या करे इट वॉज वेरी फ्रस्ट्रेटिंग टाइम बट देन थोड़ा बहुत मैंने उनको दिखाया कि हाउ प्राइवेट प्रैक्टिस इन मेडिसिन इज राइट नाउ और ही ऑल्सो हैड कॉन्फिडेंस इन मी कि नहीं तू कर एंड एक बात जब फेब्रुवरी में व्हेन आई अटेंडेड योर कॉन्फ्रेंस योर सीएमई एंड आई जॉइंड द डॉक्टर प्रिन अकेडमी आपकी एक बात मुझे जो दिल पे लग गई थी कि इफ यू आर डूइंग अ जॉब एज अ डॉक्टर इट्स द वर्स्ट थिंग दैट यू कैन डू राइट एंड वर्स कम वर्स इफ यू जंप इनटू एंटरप्रेन्योरशिप एंड इट डजंट वर्क आउट तो यू विल बी कमिंग बैक टू द जॉब उससे कम का कुछ होने नहीं वाला है कोई कुछ छीन उससे नीचे तो नहीं आ सकते आप नीचे नहीं आ सकते राइट हां सो दैट वाज व्हेन आई फेल्ट दैट आई हैड अ सेफ्टी नेट एटलीस्ट जो अभी कर रहा हूं वो 5 साल बाद मैं कर पाऊंगा अगर इफ आई डोंट हैव दिस थिंग एंड दैट मोटिवेटेड मी नहीं चलो कूदते हैं इसमें एंड देन द प्लान बिगेन इनिशियली देयर वर 3 ऑफ अस टू बिगिन विद एक प्रोजेक्ट हमने कि चलो हमने लगाया कि इन्वेस्टमेंट सभी लगाएंगे तो विल रेंट आउट अ प्लेस फॉर लॉन्ग लीज और इन्वेस्टमेंट वुड बी अराउंड 1 crore विल शेल आउट यू नो 33% ऑफ दैट एंड एवरीथिंग विल बी गुड लोन मिल जाएगा ये हो जाएगा वो हो जाएगा ओके 3 मंथ्स इनटू द प्रोजेक्ट वी मेड एन LLP 3 months into the project, one of the partners left. So, it left 2 of us. So, again, we were at a crossroads, whether to go ahead with this or not. Nah. Because abhi rent agreement ya kuch hua nahi tha. We had an option of backing out. But then again, we thought, ki abhi itna dur aayi gaya, toh ek baar yaar dekhi lete hai. Correct, Sabko bata bhi diya hai. Chalo, kar lete hai. Yes. So, then, andar jaate gaye, jaate gaye, jaate gaye. Problem ek toh pehle hi third partner ke jaane se hi aaya ki financial burden badh gaya. और जैसे अंदर स्टेप बाय स्टेप जाते गए तो पता चलता गया कि जो हमने पहले लगाया था 1 crore वो 1 crore से 1 crore 20 1 crore 40 1 crore 60 इन द एंड इट हैज नाउ रीच्ड ऑलमोस्ट 2 crores और ये खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था तो देन अगेन एट एवरी स्टेप वी हैड आवर डाउट्स वी हैड आवर रिजर्वेशंस बट फिर एंड में वही सोचा कि यार अब आधा देयर इज नो पॉइंट इन गोइंग हाफ वे करेक्ट करेक्ट तो लेट्स गो और इसको एक बार चालू करते हैं देन वी विल टेक इट फ्रॉम देयर कैसा चलता है क्या चलता है और हर एक स्टेप पे इतना कुछ सीखने को मिल रहा था कि आई वाज मोस्ट ऑफ द टाइम आई वाज फीलिंग लॉस्ट कि यार हाउ इन द हाउ ऑन अर्थ वाज आई प्रैक्टिसिंग टिल डेट मुझे ये सब पता ही नहीं था कि ये सब होता है मैंने कभी देखा ही नहीं था कि मेरे हॉस्पिटल में मैं जो 10 साल से काम कर रहा था उसमें फॉल्स सीलिंग कैसी है उसमें लाइट्स कहाँ लगी हुई है फ्लोरिंग कैसा है ये सब चीजें तो पता ही नहीं थी अब यूएसजी मशीन लगाना है तो 15 ampere का ही चलेगा वेंटिलेटर लगाना तो 15 ampere का ही चलेगा कहाँ पे लगेंगे व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन पेशेंट लेटा है तो लेफ्ट साइड ऑक्सीजन की पोर्ट डालू राइट साइड डालू दो डालू एक डालू इतने सारे क्वेश्चन आ रहे थे आई लर्न सो मेनी थिंग्स एंड आई स्टिल फील दैट इट्स जस्ट नो 1-2% दैट आई हैव यू नो लर्नड एंड देयर इज अ लॉट मोर टू लर्न बट देन अगेन दिस फील्ड वॉज वेरी चैलेंजिंग मेरे डैड जो थे he has been an architect all his life and practicing so he designed the hospital और
बहुत अच्छा खासा डिजाइन बैठ गया था एंड वी वेंट अहेड विद इट एंड टिल डेट राइट सेंस से जनवरी नॉट जनवरी से अप्रैल मैं सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर के 2 बजे तक आई एम ऑन द साइट हॉस्पिटल का एंड 3 बजे देन आई गो टू अ डिफरेंट प्लेस वेयर आई सी ओपीडी नाउ उसके बारे में बताता हूँ कि व्हाट हैपेंड वाज दैट जब हॉस्पिटल चालू करने वाले थे तो बिल्डर ने बताया था कि जो बिल्डिंग है वो इट विल बी रेडी फॉर पोजीशन बाय मार्च व्हिच बाय द वे इट इज स्टिल नॉट इन द पोजीशन तो हमने उसके हिसाब से रेजिग्नेशन दे दिया था जॉब में एंड वी वर आउट ऑफ जॉब बाय अप्रैल 1st अभी अप्रैल में हमें लगा कि यार जॉब तो चली गई है बट ये तो सितंबर आ जाएगा आते आते तो इतना 4 महीना क्या करेंगे और फंड्स कहां से रेस करेंगे तो वी थॉट कि हम विल रेंट अ प्लेस वेयर विल सी एन ओपीडी तो एटलीस्ट हमारे जो एग्जिस्टिंग पेशेंट्स हैं वो नहीं जाएंगे एक बार ओपीडी शुरू किया तो इतने सारे एडमिशन के लिए इंक्वायरी आने लगी विद इन द फर्स्ट 2 to 3 days ओनली क्योंकि वो सारे पेशेंट्स बहुत सारे कैरी फॉरवर्ड हो रहे थे तो गए 2-3 जगह पे कि सर हमें दे दो अटैचमेंट दे दो आपके वहां एडमिट करने के लिए We got attachments and started admitting our own patients, ऐसा करके और उस टाइम पे भी बहुत सारे चैलेंजेस आए एक तरफ साइट चल रहा है एक तरफ ओपीडी का रेंट आ रहा है कैसे चलाना ओपीडी में कितने लोगों को एम्प्लॉय करना है पहले ऐसा सोचा क्योंकि we were always in a corporate mode, कि हाँ एक बेल बजाएंगे 5 जने आएंगे फिर प्राइवेट में हड़बड़ी में हमने 2 receptionists को हायर कर लिया एक housekeeping को हायर कर लिया एक PRO को हायर कर लिया PRO का सैलरी कहीं और 28,000 था वो मैं आके बताया कि माय सैलरी सर इज 34,000 थोड़ा मुझे रेस कर दो हमने कुछ मांगा नहीं उससे सैलरी स्लिप क्या है क्या है हाँ 37,000 दे दो हाँ चलो दे देते हैं पहला ही है चलो दे देते हैं ओके 37,000 में वो कर लिया फिर जब रेंट आया सबकी सैलरीज आई लाइट बिल आया सब आया तो बोला कि इतना इतना ओपीडी में से तो कुछ निकल नहीं रहा अभी क्या करेंगे ये देखते थे साइट पे इतना जा रहा था अगेन दैट वाज द मोमेंट और उस टाइम पे तो वी डिडंट इवन हैव एन ऑप्शन टू बैक आउट क्योंकि जॉब छूट गई सब हो गया था करेक्ट करेक्ट फिर भी जैसे जैसे करके सब खींचतान के सब इकट्ठा किया फिर ये हॉस्पिटल में मुझे इतना एक्सपीरियंस हो गया था कि एक बार जो मैं बिल्डिंग में मैंने ली थी ओपीडी के लिए स्पेस वहां पे ऊपर 4th फ्लोर पूरा खाली था ओके तो शाम के टाइम पे मैं टेरेस पे रिलैक्स होने के लिए गया मैं दोस्त को बोला कि चल देख के आते यार क्या है 4th फ्लोर पे तो गए हम लोग ने एंड वी स्टेप इनटू द टेरेस और क्या जगह है यार सोचा कि यार एक काम करते हैं ना ये जगह भी अच्छी थी हमने कहीं वहां पे रेंट नहीं किया होता ये जगह भी अच्छी है तो उसने मजाक मजाक में बोला मेरे कलीग ने कि इधर भी एक खोल लेते हैं बोला क्या बोल रहा है कहां वहां पे तो इकट्ठा नहीं हो रहा यहाँ कहाँ खोलेंगे बोले नहीं चलो खोल लेते हैं तो फिर देन वन ऑफ आवर फ्रेंड्स हु इज अ चेस्ट फिजिशियन तो वो भी आया हॉस्पिटल देखने के लिए और तो उसको हमने बताया तो बोला कि हाँ यार एक खोल लेते हैं बोला कि मैं आपके वहां पे ज्वाइन हो जाता हूँ बोला कि नहीं यार वहां पे कैसा है ना कि अभी आफ्टर द थर्ड पार्टनर लेफ्ट और वो थर्ड पार्टनर भी ही वाज आल्सो अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ आवर्स बट स्टिल प्रैक्टिस में वर्कआउट नहीं कर पाया प्रोफेशनली बोला कि नहीं वहां पे तो हम नहीं करेंगे कुछ अभी जो दो हम हैं वहीं हम चलेंगे तो बोला कि यार मेरे पास कोई जगह नहीं है तो इधर हम तीनों करते हैं बोला चलो इधर करते हैं फिर कैसे करेंगे फंड्स कहाँ से लाएंगे तो बोला कि इधर हम एक लो कॉस्ट यूनिट चालू करते हैं वी विल हैव ऑल द मेडिकल फैसिलिटीज बट देन वही फर्क होगा कि 5-star होटल है या हॉस्पिटल है व्हाट डू वांट टू बिल्ड वहां पे जो हम लोग बिल्ड कर रहे थे इट वॉज काइंड ऑफ अ 4-star 5-star थिंग और यहाँ पे हमने सोचा कि फिर इन्वेस्टमेंट कम कर देते हैं बट देन ऐसा ऐसे लोगों को भी हमें केटर करना है हमारे पेशेंट्स को हु आर नॉट इकोनॉमिकली दैट यू नो करेक्ट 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 तो ऐसे करके वो हमने यूनिट बनाने का सोचा एंड वो यूनिट हमने चालू कर दिया वो सिर्फ बॉक्स था वहां पे सिर्फ दीवार थी दैट यूनिट वी स्टार्टेड विद इन 45 days ऑफ अस थिंकिंग की हम करेंगे क्योंकि यहाँ का इतना एक्सपीरियंस हो गया था सारी एजेंसीज के कॉन्टेक्ट थे कौन कितना पैसा लगेगा कहाँ पे क्या सही है क्या गलत है you felt confident, yes, you felt yes, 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 sir. तो वो हमने 45 days में पूरा हॉस्पिटल चालू कर दिया नाउ दैट हॉस्पिटल उसमें ऐसा है कि सेकेंड फ्लोर आधा है हमारे पास 4th फ्लोर पूरा है सेकेंड फ्लोर इज आर ओपीडी यूनिट एडमिन एरिया बिलिंग एरिया फार्मेसी और जो ऊपर जो है 4th फ्लोर दैट इज हैविंग 20 beds
उसमें 8 beds ICU के है, उसमें 4 rooms है जिसमें से 2 twin sharing है, 2 single है और एक जनरल वार्ड है 5 beds का, और उसका हमने रेट्स बहुत कम रखा है, इट्स वेरी अफोर्डेबल। उसमें भी हम लोग कैसा कर रहे हैं, अगर आपको बताऊं जस्ट रेट, तो इट्स अब कोई भी कॉर्पोरेट हॉस्पिटल पकड़ लेंगे उनका आईसीयू या उनका वार्ड, तो इट कम्स ओनली 40-45% ऑफ द बिल्स ऑफ दोस हॉस्पिटल्स, एंड उसमें हम सारा कुछ ही प्रोवाइड कर रहे हैं, इंक्लूडिंग डायलिसिस, डायलिसिस वेंटिलेटर्स एवरीथिंग वी हैव, राइट। बट वही फर्क है कि यार आप फिर जी सैमसंग नहीं लोगे, आप फिर थोड़ा अलग लोगे, इट्स जस्ट अ डिफरेंस बिटवीन एप्पल एंड यू नो एमआई, करेक्ट, बट देन it gets the work done for you, exactly, that's what matters, exactly. तो वो हमने एक स्टार्ट कर दिया, and शुरुआत में थोड़ा बहुत वो रहा, फिर रिक्रूटमेंट प्रोसेस फॉर दैट यूनिट अगेन इट वाज वेरी हैक्टिक बिकॉज वी डिडंट नो कि कौन सी ब्रांच में कितना रेज किसको देना है, अगर कोई तुम्हारे पास आता है इंटरव्यू में तो कौन सिर्फ बातें कर रहा है, कौन रियली काम करेगा तुम्हारे लिए, इट वाज वेरी डिफिकल्ट टू जज। और जाहिर है कि हमारे जो एडमिन्स भी हमने लिए थे दे वर आल्सो लाइक ऑलमोस्ट फ्रेशर्स, 1-2 साल का एक्सपीरियंस और ऐसा, एचआर अलग से सारे डिपार्टमेंट्स के एचओडी वी कुड नॉट यू नो अफोर्ड, सो मैं मेरे 2 पार्टनर्स और एक जो हमने सेंटर हेड बनाया हुआ स्टिल मेडिकल एडमिन समवेयर एल्स, हम 4 जनों ने मिलकर सारे डिपार्टमेंट्स हैंडल किए, सब एजेंसी सब रिक्रूटमेंट किए, एंड वी स्टार्टेड द हॉस्पिटल। कैसे स्टार्ट किया, 2-3 पेशेंट आए, 2 नर्सिंग स्टाफ, 1 मेडिकल ऑफिसर भाग गए, नहीं वी डोंट वांट टू वर्क ओवर हियर, अगेन स्टार्टेड फ्रॉम द स्क्रैच। ऐसा करते करते स्टेप बाय स्टेप अभी थोड़ा बहुत लाइन पे आया है, नाउ ऑन एन एवरेज वी आर हैविंग 4-5 इन पेशेंट्स, और अभी इस महीने से ऐसा लग रहा है कि जो ओवरहेड्स है एटलीस्ट दोस ओवरहेड्स वुड बी कवर्ड एंड वी डोंट हैव टू यस पुट मनी फ्रॉम आवर पॉकेट, वेरी गुड। एटलीस्ट ये थोड़ा विजन के साथ ये यूनिट हमने बनाया था सर, अगर कोविड आता है जो तो विल कीप दिस यूनिट एज कोविड रेडी, और जो हमारा जो बड़ा यूनिट है, नहीं है 20 beds ही है उसमें भी, बट देन इट्स अ कैटेगरी ऑफ, तो वो यूनिट विल नॉट एडमिट कोविड, इसमें हम कोविड करेंगे। तो हमने ये हॉस्पिटल ऐसा बनाया कि अगर वार्ड भी है तो वार्ड को भी मुझे रातों रात आईसीयू में कन्वर्ट करना है तो आई हैव एवरीथिंग, आई हैव ऑल द पोर्ट्स, आई हैव सेंट्रल ऑक्सीजन वैक्यूम एयर एवरीथिंग इनसाइड देयर, रूम्स को भी अगर किसी को प्राइवेट आईसीयू चाहिए आई कैन एनी टाइम कन्वर्ट इट टू दैट। फिर वो आइडिया हमने यहाँ भी लगाया थोड़े बहुत चेंजेस करके, तो अभी सर मैं बता रहा था कि जो स्टेज पे हम है तो ये हॉस्पिटल थोड़ा थोड़ा चलना चालू हो गया है, ओपीडी भी धीरे धीरे करके बढ़ रही है, एंड जो प्राइमरी यूनिट जो था that is on the verge of completion, or I think by September 1st week we'll start that unit also. Awesome. Kya journey hai, matlab it is roller coaster ride for you, and we can see the excitement. See, this excitement you can never have in corporate life. You understand? This kind of excitement, the work, kind of work. Yes, it will be hard. No, who said it will be easy? Yes, it will be going too hard, and because it is hard, that is why so less people are doing it, and you are one of the person who has taken that risk. So very very proud of you, and I can see the happiness and satisfaction, the learning you have gone through. It is just awesome. Like now you are you are 100% confident that you can start a new unit in just 45 days. See the difference. Like before that time you were having so much doubts. People are having so much doubts. Now you can actually give them all the reasons for starting new units, right? You have so much of confidence, and exactly. that comes by doing only. This world, the upcoming world is only by learning, by doing is what matters. Yes. Theoretical knowledge and all those stuff will not work. It won't. Yeah, it won't work. And something like sirs, you have now become a parent. Yes, exactly, sir. Exactly. It's just like your baby. You have your baby and then you realize that बच्चों कैसे पकड़ते हैं और कहाँ जाना वहाँ ले जाना. So exactly. Like you have now 2 twins here. Exactly, sir. Exactly. नहीं उससे बड़ी analogy नहीं हो सकती. कहाँ एक भी नहीं सोच रहे थे twins आ गए. आजकल वो artificial insemination के जगह twins बहुत जाते हैं ना सब बच्चों को. सर और आपकी प्रणव सर आपकी एक बात भी मुझे याद रह गई थी.
आपने एकदम शुरुआत में ही बोला था किसी एक वीडियो में और इन दैट वेबिनार आल्सो कि इफ यू वांट टू स्टार्ट योर मेडिकल जर्नी और डॉक्टर प्रिनरशिप देन दिस इज द एज, दिस कैन नॉट बी अ बेटर एज. यस यस. सो दैट आई वो समवेयर आई न्यू बट जो आपने बोला वो दैट Yeah. Then I was thinking that ye, should I join somewhere and become a, you know, MD of some organization or some hospital management. And I thought that I'll do on my own. My mom said the same thing. Abhi kar le, nahi to fir nahi kar payenge. That is very important. Exactly. You were saying something, Darshan? Yes. Yes. So what I was saying was ki, the two of you, aapko dekhkar hi, matlab aapki credentials dekhkar hi, main socha ki yaar. So initially I thought that both of you are doctors. Then I went through your Amit sir's profile. Then I see IIT and IIM coming together. And he's been an entrepreneur of so many, at so many places. Like you had so many, you know, a big journey. And sir, I mean, Pranav sir studied from the best institute in India. And, you know, being a cardiovascular surgeon from AIIMS is a very big thing. You know, so the two great minds coming together and, you know, saying it and, you know, approving what I was thinking was that was a very big boost for me, and it just gave me the confidence to move forwards. Aur jabhi bhi beech beech mein ye sare khayalat aaye ki whether or not I should still go ahead or still ek pair piche kar leta hu aur job ko stick kar leta hu and I'll just forget it as a, you know, as a dream ki ye sab sabhi socha tha. So ye sari cheezon mein bahut sara motivation mila tha. Correct. That is so, so satisfying for us also. See, Dr. Darshan, you, what you have done is like very few people take that kind of risk in their life. And you will understand after 5 years when you will be the top critical care doctor in your domain and your geographical area, you will find that how satisfying that journey was, right? And that is because you have taken that risk. Otherwise, that you would be happy kind of person in the corporate. Yeah, you just give that analogy. Now, when you are in the corporate sitting, you are not aware of the things around. And when you are actually doing stuff, you become so much of awareness comes. And with awareness is what extend your actual personality. The how aware, the person who was totally aware become yogi. So we are, if you are totally aware, the fully aware, like in Matrix, you can see everything coming, right? That kind of awareness, then you become a total Mahasamadhi, which is we tell. So level of awareness defines our personality. And by doing these activities, you are now much more evolved as a person, as a human being, as a doctor. Yes. What has happened with you is like, it is, if you go in a bus in a new and if you drive in a city, and then you'll remember all the roads. Yes. So now accelerator is in your hand, steering is in your hand, and brakes are also in your hand. You're no more sitting in somebody's bus and you're not being driven to the bus stand. Exactly, sir, exactly. You can stop wherever you want to stop and have a cup of tea and then go ahead. Yes. And but enjoy really the journey rather than... Yes, yes. We are really journey is, you. Yes, enjoyment is that. That is what you are enjoying actually. It is hard work. You are hustling here and there afternoons and everything, you are doing stuff, but enjoy the journey because it will not come back. Once everything settled na, you will become the boss and everything will be in place. Systems will be placed, human resource, everything will be in place. So then you will not have this kind of the thrill, the adrenaline right now you are having, you will not have. So enjoy that journey. You should have a still bigger motto and you should think about making a franchise. Correct. In Rajkot and outside also, if possible. Yes, sir. So don't stop growing. If you stop growing, you stop living. True, sir. No, so this is what I've always had in mind since the day I started that.
I will not stick to, you know, this hospital. बहुत ज़्यादा इसमें जान लगाई है तो बहुत सारा लगाव भी होगा ऐसे, but this is not the end. This is just the beginning. Yes, yeah. A beginning. And 5 years down the line, I see, you know, moving out maybe from this place or keeping this place and moving out to a, you know, a bigger unit and then creating satellite units in the places from where my patients are coming. Correct. So that is, you know, the part of a very good plan. Very good. See, I will tell you one part of from the Gita, that whatever you're doing, do with full passion, but be detached from it. Okay. Then you will get a lot of success. Mm-hmm. You will not get emotional attachment with the material thing. And then you will take non-emotional decision, which is rational, which is much more able to get you success than the emotional decisions. So do everything very, very passionate, but remain detached. That will be the... They call it detach hoke attach hoke. मैं एक्चुअली अग्री करता हूँ सर से, बिकॉज जो इमोशनल अटैचमेंट है, इट सम रैशनल माइंड वुडंट हैव यू नो परमिटेड टू डू. एग्जांपल, मुझे पता है कि मेरा कितना बजट है. फॉर एग्जांपल, मेरे पास लाइटिंग के लिए इतना ही बजट है, बट देन अगेन आई थिंक यार इतना अच्छा हॉस्पिटल बनाया मैं, सिर्फ 10-15 हज़ार के लिए यार लाइटिंग क्यों बिगाड़ो यार. थोड़ा और कर देता हूँ, थोड़ा प्रोफाइल इधर लगा देता हूँ, ये अट्रैक्टिव लगेगा, कॉब्स इधर लगा देता हूँ, ये कर देता हूँ. तो दैट डजंट हैव एन एंड. यू कैन यू नो ऑलवेज, या यू कैन ऑलवेज गो एज डीप एज यू लाइक, एंड देन आप अंदर पहुंच जाओगे, बाद में आपको पता चलेगा. एंड देन कहीं पर और इसके लिए कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा आपको. फिर वहां भी आप कॉम्प्रोमाइज नहीं करना करोगे तो अगेन यू विल बोरो मनी फ्रॉम समवेयर एल्स एंड पुट इनटू इट ऑन. और वी शुड ऑलवेज लाइक, ये मुझे एक रियलाइज हुआ शायद थोड़ा लेट, बट देन अगेन इट्स अ लर्निंग फॉर द फ्यूचर, कि इफ यू आर आई एम गोइंग फॉर अ हॉस्पिटल ऑफ 20 बेड्स, डजंट मैटर हाउ मच ऑफ अ फाइव स्टार आई वॉन्ट टू मेक इट, बट देर हैज टू बी सम लिमिट. यस, लुकिंग एट द बेड्स, you know, number of beds, key number of beds, ultimately the motto is ki nahi, you give a very good ambience to your patients, you give comfort, you give care, you give facilities, but then at the end of the day it's all about how much are you going to, you know, get back from those 20 beds. And 20 beds ki ek limit hi hogi, zyada wo aapko returns nahi de payega. Correct. So, kitna uske samne usme dalna hai, that should be you know, you should be rational about it. कई स्टेप्स में मैं नहीं था इसमें, बट देन अगेन आई हैव लर्न फ्रॉम इट एंड गोइंग फॉरवर्ड्स आई थिंक इट विल बी हेल्पफुल. दैट इज व्हाट योर फादर वाज टेलिंग. यस, फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, बट देन अगेन हु लिसंस टू डैड्स. ही वाज टेलिंग दैट मेक अ फिजिबिलिटी रिपोर्ट. यस. एंड सी, व्हाट आई वी ऑलवेज टेल एवरीबॉडी अटेंडिंग वर्कशॉप और इन द एकेडमी, that you should be focusing on clinical aspect rather than shosha and all those things, right? Yes. That is good to an extent, whatever your pockets is allow, but your focus should be how I can improve the experience for which the patient is coming. Patient is not coming for the shosha things, they are coming for the clinical thing. If I can improve that, so keep it as simple as possible. Okay, keep it as simple, your door knobs, everything should be simple enough. But yes, but your service should be excellent. That is what matters. So your focus, yes, should be on that. Otherwise, this making this infrastructure will make you crazy. Exactly, sir. And another advantage of having a small setup is that you can give personalized care to everybody. Yes, sir. So I just wanted to ask few important things for the viewers, yes, people who are just wanting to start, or they are just on the verge of starting, or they have doubts in their head. Like for you also, everyone was skeptical, even your father in around people are skeptical. So at that moment, how a person can make himself confident that, yeah, I have to do this. I can disagree with my father, my parents, maybe wife may not be so behind you. So at that point, a person is feel lonely. So what motivates that person, or what motivates you to that one leap of faith? So sir, what I would suggest is that any doctor who is already practicing, right, and he's practicing in a commercial setup and wants to move to a private setup, then the medical part is going to remain the same. So if suppose someone is, in a difficult branch, like, for example, I'll speak about critical care. So when I was working with the corporate, I was slogging about, say, 14 to 16 hours a day, right, most of the days. Hmm.
So what was motivating me at, when I decided to, you know, start my own thing was that, ki yaar, I'm anyways devoting 14 to 16 hours of the day to some other unit, right? Mm-hmm. And most of the times people who are, you know, moving out, unke dimag mein ek ye bhi fear rehta hai, ki bahut zyada kaam karna padega. Just medical practice ke ilawa, sara management, sara responsibility, ye sab aayega. But then the person who is already working for so many hours, if you, you know, work, say, for 14 to 16 hours a day for your unit, to usse better kuch ho nahi sakta. And you are going to take that unit to the top, kyunki A to Z, har ek cheez aapko apne unit ke baare mein pata hogi. And it's a constant learning process. Aap day to day, har roz kaam karte jayenge, seekhte jayenge, you'll keep on improving. Or when you are working for someone else in a bigger hospital, so there is always a ceiling. It might be a glass ceiling, but there is always a ceiling to your growth, to the changes that you can make. Correct. For example, meri ek thinking hai ki mujhe aisa patient hai, to mere ko aise hi treat karna hai. But then there are people above you, there is management, there is, you know, resource ki scarcity hoti hai. So correct. If someone really loves what he is doing, so the best way for him to practice is to practice in a way where कोई उसे कोई कुछ बोल ना पाए. करेक्ट करेक्ट. दैट इज द फ्रीडम फॉर यू फॉर एंटरप्रेन्योरशिप. एंटरप्रेन्योर, दिस इज द फ्रीडम व्हिच यू शुड बी एक्चुअली वॉचिंग फॉर. यार ये दिस इज वे आई वांट माय पेशेंट टू बी ट्रीटेड. नाउ आई हैव ऑल द फ्रीडम इन माय लाइफ, लेट्स डू इट. यस, सो दैट शुड बी अ बिग मोटिवेशन. एंड इफ यू आर ऑलरेडी वर्किंग, तो मेडिकल पार्ट तो आपको उतना ही रहने वाला है, और जो पार्ट आपको एक्स्ट्रा काम करना है, अगर आप उससे डर रहे हो, देन we should always understand that you are going to work anyways as a boss. Rather than, you know, working as an employee. Correct. Jo aapko bola jaye wo kijiye. You'll be working as a boss. So I think ki agar boss ki tarah 4 ghanta aur kaam karna pade, to then, you know, it should not scare someone. Correct. It should actually motivate ki yaar main theek hai karunga, par main apna bana raha hu. I'm putting, you know, my time, my energy, mera pasina baha raha hu, par mere for yourself. It's growing. Yes, yeah. And down the line, after a few years, all system will be in place, everything will be placed. You will be much more free than what you used to be. So yes. Yeah. And another thing that I have noticed is, ki when I was working as an intensivist for some other hospital, some bigger hospital, there were always people, you know, coming to me and praising me, ki sir aapne acha kar diya, ye kar diya, wo kar diya. But then those same people, जिससे मुझे खुशी मिलती थी कि यार इन्होंने मेरा इतना अच्छा बोला, दो सेम पीपल, उनका जो व्यू है मेरी तरफ वो एकदम से बदल गया. लाइक विदिन अ मंथ आई कुड सी हाउ लोग मुझे डिफरेंटली देख रहे थे. इवन माय पीयर्स, माय सीनियर्स, सोसाइटी, क्रिटिकल सोसाइटी की मीटिंग में जाता हूँ, कहीं भी जाता हूँ, तो देन दैट वन थिंग हैज चेंज्ड, यू नो, जो आपसे लोग बात करते हैं, पहले भी ढंग से बात करते थे, पर अभी का जो ढंग है, इट इज मोर ऑफ अ पीयर रादर देन अ जूनियर. करेक्ट करेक्ट. नाउ दे दैट इज अ गुड साइन दैट यू आर ग्रोइंग. यस, they have given started giving you respect in their mind. Sure, they know that this guy has taken that big leap of faith, to kuch to dam hai isme, you have to take him seriously now. So I think that freedom and, you know, respect, I think and those are the two points which motivated me the most. Correct. Great. And ये सारी चीजें सर है ना, ऐसी है कि जो financial है, जो monetary gains है, they are going to realize after a point of time, they are going to come gradually. But these things came so suddenly. वो जो adrenaline rush था इसका, so that was you know, something which I cannot explain or I cannot. Yeah. बता नहीं सकते वो. It is all over your face. We can understand. Yeah, we can see that. Anybody who is seeing will be able to connect with you that on that front. Yes, sir. So that should be the biggest motivation. और जो आप लोगों ने बात बताई थी कि if you are doing a job, you know are in the worst possible place, and where आप वहां तो पहुंचोगे ही, आप कुछ भी करो, आप फेल हो जाओ, चाहे आपका प्रोजेक्ट भगवान ना करे नहीं चला, तो वर्स्ट यू आर गोइंग टू डू इज कम बैक टू दैट जॉब, टेक अ स्टेप, यू नो, लीप ऑफ फेथ अगेन, मे बी नॉट, बट वो तो एक लेवल जो आपने पहुंच गया, वो करोड़पति के पड़ाव की तरह है, 3,20,000 वाले, वहां से आप नीचे नहीं जा सकोगे, आपकी डिग्री कोई थोड़ी ले लेगा. Haan. You have to go, you can come back anytime, and in India there will never be a dearth of opportunity for doctors, so on that front nobody has to worry.
people yes. worry about the hard work and the uncertainty, and that is the beauty also. If people understand this thing, that this is the beauty, the hard work, the uncertainty is actually the beauty of it. Yes. So yes. So another question I just wanted to ask for the viewers, people who are watching, is that when your third partner was not there and you just suddenly left you, and you guys are in a dilemma. And that situation, lot of like initially people are already doubting you, and this thing happened, and this will happen with anybody, in some form or other. It might happen with, like, in your case, it was third partner, but somebody, there will be problem like this, you know, on the journey. So what was your mindset at that moment of time? And how did you made yourself again confident? Let's do it. Okay. We have done it till now. So what was that moment of decision, and how you were able to convince your near friends, as well your parents and your wife, that we should actually go ahead? So there were more than, you know, one or two points. Actually, what happened was that the biggest burden, not the biggest burden, the biggest, you know, hurdle, which was there for, you know, all three of us, was the financial thing, because we don't come from very, you know, big backgrounds, rich backgrounds, right? Yes. So, sab kuch, we had to start from the scratch. Correct. Now, the financial burden bahut bada aa gaya, achanak se, ek hi raat mein. And the split happened, believe me, at 1:30 a.m. Right. It was decided the third partner is leaving, and we are standing, you know, outside our hospital, jahan pe kaam karte the tino. Curfew laga tha us din, and it was a very gloomy day, you know? And mere ko night wahan pe hospital mein stay karna tha. To hospital mein puri raat mein hi sochta raha ki yaar, whether to move ahead or with this or not. There was you know, say ek fear tha. Fear kis cheez ka tha? Fear do cheez ka tha. Ek to ye ki ab har jagah pe dhandhara peet diya hai, करेंगे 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 करेंगे, ऑलरेडी लोग डाउट कर रहे हैं कर पाएंगे कि नहीं. अगर इसमें से भी पीछे हट गए तो फिर गए, तो फिर बची कुछ रिस्पेक्ट भी जाएगी, और जहां पे जॉब कर रहे हैं वहां पे और लोग दबा के जॉब करवाएंगे ना. तो दैट वाज अगेन एक पॉइंट था कि नहीं यार, देखो जॉब तो हम छोड़ ही रहे हैं, अब इसमें चाहे आगे जाए या क्या करे. उसमें भी रेड हेरिंग्स जो आते हैं ना, एक रेड हेरिंग आया कि दूसरे बड़े हॉस्पिटल्स की जहाँ पे अभी जॉब कर रहे थे उससे अच्छी ऑफर्स आई. यार तुम अपना क्यों खोल रहे हो, तुम हमारे साथ कोलैबोरेट कर लो, अगर तुमने थोड़ा बहुत कर भी लिया है तो वी टेक ओवर दैट प्लेस एंड वी वर्क टुगेदर, बट यू वर्क अंडर आवर बैनर. ऐसा कि आप लोग अभी ऐसा है कि अपकमिंग लोग है, थोड़ा यंग फेसेस है, बेड फिलर्स है आप लोग हमारे इसके लिए, यू ज्वाइन. तो वो एक बहुत बड़ा लालच आया उस टाइम पे. यार देखो मॉनिटरी गेन्स भी आ रहा है, हमने जो अभी इन्वेस्टमेंट किया है वो भी ऐसा, मतलब वो नहीं जाएगा, और एक सेफ्टी नेट भी वापस मिल जाएगा एक बड़े बैनर के लिए. तो इसके बारे में सीरियसली सोचते हैं. वहां पे ना बोल के आए सर सोचेंगे, अभी तो मन नहीं है, बट देन वी आर सीरियसली थिंकिंग अबाउट इट. देन क्योंकि हमने ऐसा सोचा, हम अपने आप को मना रहे थे कि यार मर्जर्स तो देखो हर रोज होते ही है, कोई बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को टेक ओवर करती है, तो इसमें कुछ गलत नहीं है. यू आर फाइंडिंग रीजंस, यस एग्जैक्टली. बट देन व्हाट वी थॉट वाज कि घूम फिर के एट द एंड ऑफ द डे वी आर कमिंग टू डूइंग अ जॉब, बिकॉज इफ यू आर नॉट ओनिंग अ प्लेस यू आर वर्किंग फॉर समवन एल्स. द होल रीजन की जो हमने बखेड़ा खड़ा किया था, तो रीजन उसका ये था कि हमें कुछ अपना करना है. करेक्ट. इफ वी गो अहेड विद दिस थिंग आल्सो, तो हम घूम फिर के भाई तो ये कुछ करना ही नहीं था ना, तो यार जॉब कर रहे थे, अच्छे खासे चल रही थी, अच्छे खासे कट रही थी, तो वही चालू रखते ऐसा. तो दैट वाज अगेन अ मोटिवेशन कि नहीं यार ऐसा कुछ नहीं करना है, जो भी सोचा है लेट्स गो थ्रू विद इट, जो भी होगा देखी जाएगी. मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या होगा, जितना हमने प्रीमियम सोचा था उतना नहीं कर पाएंगे, ठीक है. हमने सोचा था 20 बेड की बनाएंगे, 10 बेड की बना पाएंगे, बाकी की जगह का सिर्फ रेंट देंगे, 10 बेड बाद में बनाएंगे, ठीक है चलेगा, बट लेट्स गो थ्रू विद इट. फिर घर पे हमने बात की, तो देन माय पेरेंट्स एंड माय पार्टनर्स पेरेंट्स आल्सो वर वेरी सपोर्टिव फैमिली की नहीं, इफ यू हैव डिसाइडेड समथिंग, क्योंकि मेरे डैड ने बोला कि यू टेक सच डिसीजंस ओनली वंस इन अ लाइफ. करेक्ट. यू वोंट बी एबल टू टेक, यू नो, दिस डिसीजन अगेन इन फ्यूचर.
करेक्ट, वंस यू आर बैक एंड यू हैव टेकन अ स्टेप बैक, जिंदगी में कभी भी वो रिस्क लेने की कैपेबिलिटी खत्म हो जाती है, मत नहीं होती। यस, तो डैड ने वही बोला कि इसमें अगर तुम क्या ऑलरेडी क्या इतना आगे आ चुके हो कि नाउ देयर इज नो लुकिंग बैक, डोंट लुक बैक, वी ऑल आर विद यू, जस्ट गो अहेड, वी ट्रस्ट यू, और जो भी होगा यू नो इट सब भगवान की मर्जी से होगा, यू गिव योर बेस्ट एंड रेस्ट लीव एवरीथिंग टू गॉड। सेम थिंग मेरे पार्टनर के डैड ने भी बोला, तो देन अगेन वी वर बैक ऑन ट्रैक, फैमिली भी बैक कर रही है एंड वी आर ऑल्सो कॉन्फिडेंट समवेयर ऑफ आवरसेल्व्स, तो सोचा कि चलो जो भी होगी देखी जाएगी, बड़ी लोन ले लेंगे कर लेंगे। ऑसम ऑसम, दैट इज वेरी वेरी गुड आंसर। सी नेक्स्ट वन वेरी इंपॉर्टेंट डिसीजन व्हेन पीपल फ्रॉम योर एक्सपीरियंस यू कैन टेल द व्यूअर what it should be like people who are working or having a small private practice but they are trying to become independent, they are trying to build a hospital or clinic or polyclinic, how they should plan, whether they should have everything ready before they come out, and or whether they is it not my voice is not coming, I can hear you but he cannot hear you. We can't hear you. Yes. Can you now? Yes. Okay. So I am asking question regarding the transition period. Okay. Then when people they already decided, but they want there is a two way of doing it. Let us have divide the projects in multiple parts and do during your job you prepare everything, your groundwork you do, and then you when you are ready then you quit and start functioning. Another way is doing like you just decided I have to do this, and within a 15 day span you took this decision and you came outside that. So how do you what should be ideal for anybody, like right now you have done it, so you know that what should be the ideal scenario, so yes. what should be the ideal scenario in such period? Sir, ideal scenario as per me depends on the opportunity that you have. I did not have an opportunity wherein I could main kaam kar sakta tha aur sath sath mein I could have my private practice because my contract did not allow me to do so. But I have seen people come out of their jobs to their practice, they have a pretty long transition period, say a year or a year and a half. But then wo aisa hai na ki I think that would be a better way if you have the time. That would always be a better way because I think, see, as it is, private practice mein aana is a risk. It pays off most of the time. But then it is a risk that you are taking. Maine jaisa kiya, in the hindsight, mujhe aisa lag raha hai ki I took a very big risk. बट उसके सामने मेरे पास अपॉर्चुनिटी भी नहीं थी, तो आई हैड ओनली वन ऑप्शन, झटके से छोड़ना. बट देन अगेन इफ समवन हैज दैट ऑप्शन, उसका कॉन्ट्रैक्ट अगर उसको ऐसा बोलता है कि नहीं यू कैन वर्क आउटसाइड ऑल्सो, ग्रेजुअली आप बिल्ड करो अपने आप को, देन क्योंकि इसमें कैसा है ना कि जो आपने इनिशियली सोचा हुआ होता है व्हेन द प्रोजेक्ट आपके सामने एक्चुअली जब खड़ा होता है ना, नॉट इवन 50% ऑफ दैट इज व्हाट यू हैड इनिशियली थॉट कि ऐसा होगा, करेक्ट, किसी हर्डल्स की वजह से, किसी इम्प्रोवाइजेशन की वजह से, तो वो आपको ट्रांजिशन में थोड़ा टाइम देता है, इट गिव्स योर टाइम टू यू नो थिंक सम थिंग्स थ्रू. ओके, सॉरी, या बट देन अगेन कई बार ऐसा भी होता है, इफ यू हैव अ लॉन्ग ट्रांजिशन पीरियड यू नेवर टेक अ डिसीजन, यस, यू हैव सो मच टाइम टू थिंक कि वो थिंक करते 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 तुम इवेंचुअली ऐसे पहुंचते हो. यस, थिंकिंग ऐसा ना कि अभी हम बैठे हुए इधर हम कहां तक पहुंच जाएंगे, मैं मतलब ऐसे दिसंबर में बैठा था कोविड के टाइम पे, तो मेरे सामने मेरी हॉस्पिटल आ गई थी, क्या होगा कैसे होगा, मैं सिस्टर चल लेके जा रही है, इधर से कोर्ट घूम रहा, बट देन अगेन नेगेटिव थिंग्स आल्सो यू कैन थिंक कि हां यार बैठे हुए हैं, पेशेंट्स नहीं आ रहे हैं, सब सैलरी करनी है, कैसे होगा नहीं होगा, तो देन अगेन यू हैव बोथ द पॉसिबिलिटीज, किसका माइंड कैसे चलेगा. अगर आपको ऐसा लगता है, आई थिंक सो क्लियरली अगर मैं बोलूं तो, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप यू आर आपका पर्सनैलिटी ऐसा है कि थोड़ा माइंड वेवरिंग है, बट स्टिल एंड यू आर अ बिट ऑफ अ पेसिमिस्ट, बट स्टिल यू वांट टू डू इट, देन जस्ट जंप इनटू इट. यस, बट अगर यू थिंक दैट यू आर अ कैलकुलेटिव पर्सन, यू नो आप रैशनल है, इमोशनल नहीं है. यस, सो आई एक्चुअली एम अ रैशनल
प्लस इमोशनल डिसीजन मेकर, क्योंकि दैट इज व्हाई एक्चुअली आई थिंक दैट आई लाइक क्रिटिकल केयर. आई हैव टू थिंक ऑन माय टोज. मैं जब भी बोलता हूं तभी सोचता हूं. कोई कई लोग ऐसे होते हैं कि पहले सोचते हैं फिर बोलते हैं. आई डू एवरीथिंग व्हाइल यू नो गोइंग ऑन. तो मेरे लिए अगर ऐसा हुआ भी होता कि इफ आई हैड द अपॉर्चुनिटी प्रोबेबली आई वुडंट हैव यू नो गॉन इनटू इट. सोच सोच कर. गुड गुड गुड. इट डिपेंड्स ऑन योर पर्सनालिटी. पर्सनालिटी ट्रस्ट योरसेल्फ कि नहीं मैं करूंगा ही. आई एम अ रैशनल थिंकर. आई हैव दैट पेशेंस. देन ऑफ कोर्स द बेस्ट थिंग फॉर यू टू डू इज व्हाइल यू आर डूइंग अ जॉब यू हैव अ सिक्योर इनकम. एटलीस्ट दैट मिनिमम इनकम. आप जाइए फैमिली को बर्डन नहीं होगा, आपको बर्डन नहीं होगा. यू विल बी अ सेफर साइड. बट अगर आप मेरी तरह है तो यू शुड. हम तो लाइक व्हाट वी हैव सीन इन आवर लाइफ वी ऑलवेज शूट फर्स्ट एंड देन एम. And that has actually worked. Like it is a risky, yeah. But what we have seen result in your case also, when you are almost everything you are put everything into that idea, and there is no way you can look back, then only the success comes. Yes, most of the time. Yes, because then there is a motivation that is driving you, but there is again a sense of fear that is also driving you. Fear is, I think, in a positive sense. It is a positive sense. But it is a very big motivator. Yeah. For you to do better. Correct. Agar exam se pehle tension nahi aata, toh we don't study. Yes. So absolutely. People are see if you give your positive things, people will respond positively. Yeah. So that's the DNA of this community, and we are trying to make it best. Let's see how far we can reach, but we are trying our level best. That is what your intention is good, then the works will. If your intention is good, the unknown forces will also help. Exactly, sir. So thank you, Darshan. It is such a great talking to you. We have been delighted by your views. I hope the people who will hear this interview will also get motivated, and somewhere you will become the catalyst for them. And I'm sure some people will. After 4 months, 6 months, they will say that we have watched Dr. Darshan's interview, and that was one moment when I took a decision. So thank you so much. Thank you very much. Wonderful talking to you, and all the best for your the bigger unit. And after bigger unit launch, we will have another interview. Okay, with you. Sure. I'll actually take you around the unit. Yes. We'll do that. So thank you so much, Darshan. Thank you. Great, Darshan, and keep giving the personal touch to all your team. Sure, sir. I will, and please both of you keep motivating people like me. Yeah. We are here for that purpose only. I think God has given us this more this responsibility. So we will be in this direction. Sure, thank sir. you. Thank you so much. Okay, sir. Okay, thank you. Good night.